been an induction program. Whenever we talk about induction, there is a common ruling by which we consider the persons on the other side to be just starting something, because we introduce them. Maybe in this particular case, it would be a college setting or a university setting, which means there can be a lack of inexperience. But the points which I like to put forward to you before I deliver this particular lecture, as well as some activity to follow, these people, to me, I consider them as highly energetic, highly enthusiastic, and something more. If I consider you as a board, I will be finding you to be very clean. Anything can be written on it. So my starting point of this particular lecture, where we are taking these issues like curriculum and pedagogy, I consider that nobody would be inviting you to prepare a curriculum. Is there any person who says that I have been involved with curriculum development in this particular group? Any person has been already involved with curriculum development? I don't find hands here. Should I take that you have not been involved? Aap syllabus banaye hain isse pehle? Koi bhi? So from ha boli. आप बैठ के बात कीजिए, कोई दिक्कत नहीं. तो एक सिलेबस आप बनाए हैं, कांट वी कॉन्ग्रेचुलेट हर? यू शुड कॉन्ग्रेचुलेट अमंगस्ट अस देयर इज अ एक्सपीरियंस पर्सन. नाउ आई शुड ऑल्सो री इंट्रोड्यूस माई सेल्फ, एंड री इंट्रोड्यूसिंग माई सेल्फ वुड बी आई स्टार्ट फ्रॉम the recent one, then I go back. I have taken charge of directorship last year, and I have been making many changes, obviously introduction of new courses, renewing or reviewing the old ones. But how I have been involved with curriculum development specifically is, I have been a professor under Colombo plan. I served the Ministry of External Affairs, Government of India deputation, and I was posted in Bhutan. And in Bhutan, the Royal Civil Services, they found me better for the university. And there is currently two universities in Bhutan, but when I was appointed or deputed, there was only one, Royal University of Bhutan. For them, I designed the first ever course for them on Masters of Finance, or rather, we can say it as MBA Finance. We took it to such level that it went to become MBA with various specializations like finance, HR, marketing, and general. It is today still on, and the whole cycle we were there. After 3 years, it is reviewed. So we completed it. We got it reviewed, revalidated. It's still going on. And otherwise, I had been involved with Calcutta University, with undergrad as well as postgrad. Now, curriculum development, if I take it from here, we should understand a bit in small details or briefly the curriculum. And next one, which has been a part of the theme itself, is pedagogy. I have made some scribblings which are not there in the PPT, and
I would like to give you some portion of it as curriculum. This word, are you aware of its origin? कहाँ से आया है ये शब्द? किससे related हो सकता है? Can you give it a wild guess? If you are knowing, it's fine. Get a wild guess. कहाँ से आया होगा curriculum? Yes, please. Curiosity. Okay, curiosity. कहाँ से आया होगा? क्या मतलब था उस समय? बोलिए. अच्छा, रेस फील्ड. तो हमको तो और आगे बढ़ना नहीं चाहिए, मौका तो और मिलेगा नहीं. बट द ओरिजिन इज फ्रॉम ग्रीक. इन ग्रीस दे वर रनिंग चैरियट्स. दे वर रनिंग चैरियट्स, हम लोगों का घोड़ तो होता है ना, उससे रिलेटेड है करिकुलम. उसके बाद में लैटिन में भी आया. तो अभी आप सोचो कि करिकुलम ये तो चैरियट दौड़ेगा, ठीक है, उससे कैसे संबंधित हो सकता है? हाउ? चैरियट रेसिंग ये तो मैप में है, मतलब उसका एक तो मैप होता होगा, पाथ होता होगा. ऐसा तो नहीं कि आप बोले कि ठीक है दौड़ो, दौड़ गया. नहीं, जैसे अभी हम लोग देखते हैं ट्रैक एंड फील्ड इवेंट्स, एथलेटिक्स, उसमें तो फिक्स्ड एक तो मैप है. तो दौड़ने के लिए आप एक जगह से शुरू करोगे, दौड़ोगे, फिर कोई दूसरी जगह आके ख़त्म करोगे. तो उसी तरह करिकुलम भी है. तो आवर होल एक्सरसाइज, इफ एट ऑल वी आर टू डू करिकुलम डेवलपमेंट, तो हम लोगों का एक मैप चाहिए, एट अ फिक्स्ड पाथ चाहिए. दैट हैज टू बी आवर ओरिएंटेशन. तो हम ये जो करिकुलम बना ले रहे हैं, जिसमें एक हम बोल सकते हैं, मान लीजिए एक तो सिलेबस. तो सिलेबस है क्या? तो आप पढ़ लो या आप पढ़ा दिए तो हो गया? शायद नहीं. Some are of the opinion that this curriculum has to be understood as one body of knowledge. Curriculum itself, body of knowledge. कुछ ऐसे भी सोचते हैं वो एक product है. कुछ ऐसे भी सोचते हैं वो एक process या praxis, means practice. तो करिकुलम के ये सब परिभाषा. और इस तरह से अगर हम सोचते हैं तो करिकुलम डेवलपमेंट अगर कहा जाए, वो मैप सोचिए जहां से एक चैरियट घूमते घूमते फिर एक जगह वापस आएगा. तो एक तो गोल होना चाहिए. तो करिकुलम डेवलपमेंट वो गोल्स को डिफाइन करेगा. सिर्फ गोल्स को डिफाइन करने से तो होगा नहीं, क्या एक्सपीरियंसेस या एक्टिविटी होगा उसको भी डिफाइन करेगा. तो एक हुआ गोल्स को डिफाइन करना, दूसरा हुआ एक्सपीरियंसेस को डिफाइन करना, और ये जो एक्सपीरियंसेस और एक्टिविटीज हम बता रहे हैं इसको ऑर्गेनाइज कैसे होगा, कौन सा एक्टिविटी पहले, दूसरा, तीसरा, चौथा, इस तरह का सिक्वेंसिंग ये भी होगा. लेकिन हम लोग शायद भूल जाते हैं, जैसे अभी मैक्सिमम तो शायद आए होंगे, आपका इन्विजिलेशन ड्यूटी था आज? नहीं, किसी का इसमें किसी का नहीं था. अगर यहां नहीं होते तो होता, ऐसा है. इवैल्यूएशन ऑफ नॉट द आंसर स्क्रिप्ट्स ऑफ द गोल्स, वो सही दिशा में गए कि नहीं, जो
खत्म किया रेस वो ठीक ठाक हुआ या हम लोग को बदलना चाहिए? तो ये स्टार्ट विद दिस बेसिक आइडिया एंड ओरिएंटेशन. हम लोग सोचते हैं एक तो मैप होना चाहिए. करिकुलम के साथ साथ हम करिकुलम डेवलपमेंट में जब जा रहे हैं तो आपको हम ये भी बता दें कि ये जो एक स्कीमेटिक है, करिकुलम डेवलप अगर करने जाएंगे हम लोग तो पुराना सिलेबस देख लो भाई, उसमें से थोड़ा नया नया टॉपिक डाल दो, पुराना वाला हटाओ, या ये पढ़ाने में दिक्कत होता है इसको हटाओ, या उन लोगों को समझने में दिक्कत होता है उसको हटा दो, अरे ये इवेलुएट कर रहे हैं बहुत मुश्किल है, दिस वे शुड नॉट गो. एंड द कॉन्सेप्ट ऑफ बजटिंग, जैसे अगर हम लोग सोचते हैं पिछले साल का कितना बजट था, तो 10,000 करोड़ था, इस बार कितना करोगे? सर बढ़ा दीजिए ना 10%. ऐसा नहीं होना चाहिए. क्यों नहीं होना चाहिए? हेलो सी, वी आर इन इंडिया. आई एम नॉट सेइंग दैट वी आर नॉट एक्सपोज टू द ग्लोबल वर्ल्ड. आज के दिन में कोई नहीं बोल सकता है कि आई एम डच, आई एम ओनली इंडियन डच. आई डू नॉट नो अबाउट अदर कंट्रीज. से फॉर एग्जांपल, आप इंडियन एजुकेशन much better.
अगर हम ह्यूमैनिटीज के ऊपर कंट्रोल को डेवलप करना चाहेंगे तो ये
But only one question I'm asking. After 18
4, 5, 6, but I need to also link up myself with the event where
The good thing is, now there have been 7-8 revisions of the syllabus. Anybody else like to comment?
political constitution नहीं पढ़ा है GST.
Refinement of the previous. पिछला वाला थोड़ा एक गाइड मैप जैसा ओवरऑल अभी थोड़ा और स्पेसिफाई कर रहे हैं कैसे करिकुलम डेवलपमेंट हार्ड एंड सॉफ्ट का एक बैलेंस आपको आइडेंटिफाई करना पड़ेगा. सॉफ्ट स्किल्स तो विच हैड बीन इग्नोर्ड जगह अभी भी हम ले रहे हैं. But there has to be a balance of it. Why? Because we have to cater to knowledge, skills, as well as the attitude. We have to use that knowledge to provide, the skill set to provide. That is employability. Don't undermine employability merely by also local university, as I am so much. Make him more employable. That is, अपना कोई इंस्टीट्यूशन भी ओपन आ सकता है या कोई इंस्टीट्यूशन में ज्वाइन करके ही कैन मेक द इंस्टीट्यूशन ग्रो एंड
आइडेंटिफाई करो कि आपका कोर क्या है, उसके साथ साथ आपका करिकुलर को करिकुलर भी क्या है। आई फाइंड इग्नोरेंस टुवर्ड्स स्पोर्ट्स एंड गेम्स, आई फाइंड, एंड सीरियसली गिविंग इट अ थॉट। हम आपको बोलते हैं ये आप बोल क्या मानते हो कि नहीं, मैनेजर को तरह तरह का चीज संभालना पड़ता है, चाहे उसको आप छोटा ऑफिसर समझो या सबसे बड़ा या सीईओ का, मैनेजर को बता देते तो मैनेजर को तो तरह तरह का स्ट्रेटेजी फॉर्मुलेट भी करना पड़ता होगा, एक्सट्रीम सिचुएशन से उसको कैसे बिहेव करना चाहिए ये भी जानना जरूरी है। तो हम लोग तो उससे पहले कितना सिनेमा देखते हैं, राजा राजा लोग जुड़ते हैं, कौन सा खेल है वो, आप चेस के बारे में बोलते हैं, चेस के बारे में चप्पल या कोई दूसरा और कोई चेस कार्ड, चेस तो हम लोग उन लोगों को सिखाने का काम करते हैं, वी वी शुड एनकरेज देम टू प्ले चेस, यस और नो। अभी आप देखो हम लोगों को ऐसा नहीं होगा, मोबाइल में थोड़ा गेम खेल लेते हैं अच्छा नहीं लगता देखने, बट इफ वी इंड्यूस लाइक यू कैन बी अवे यू प्ले अ चेस गेम, क्यों नहीं, व्हाई नॉट, यू अलाउ, आप मना नहीं कर सकते, इतना ज्यादा टेक्नोलॉजी यू कैन नॉट इग्नोर, आप जितना मना करो उतना ही वो उससे कहते तो आप जाएगा, जैसे अगर हम आपको कक्षा में बोलते हैं मोहम्मद भी जला हुआ है बेटा उसमें छू आ जाएगा, आप थोड़ा सा उसको छोड़ दो, फर्स्ट थिंग द चाइल्ड विल डू इज टच, चलने के बाद नेक्स्ट टाइम नहीं मिला टेक्नोलॉजी इज ऑल्सो लाइक दैट, इट इज ऑलवेज अट्रैक्टिव, अच्छा या खराब को पकड़ने के बाद मार्क्स डाउन इज डाउन, यू बिकम एडिक्टेड एट दैट, यू अलाउ देम बट यू गाइड देम टुवर्ड्स अ बेटर फ्यूचर। तो क्या मैनेजमेंट जो लोग पढ़ते हैं हम लोग करिकुलम में ऐसा एक गेम आपको चेस क्लासेस दे दो, आप करना नहीं चाहिए कार्ड गेम, स्टैटिस्टिक्स जो लोग पढ़ रहे हैं यहाँ पे स्टैटिस्टिक्स है, कोई स्टैटिस्टिक्स आप स्टैटिस्टिक्स में क्या लाश मिलना मना है, आप इसके ऊपर कितना सवाल पूछते हैं, लेकिन वो बच्चा नहीं जानता है कि चार्ट का कलर है, लेकिन जोकर का कमाल आपका सवाल भी नहीं रहता है, व्हाट इज द प्रॉब्लम इन द प्ले, व्हाट इज द प्रॉब्लम। इस तरह का और भी है, हम लोग में इंडिजिनियस गेम्स भी तो है, काउंटिंग करने के लिए तो वो क्या करते हैं आप लोग बचपन में खेलते थे ना ये सब नक्शा बना के एक तो गोटी डाल के खेलते थे फिर मान ले क्या है, हम लोग को आपको तो सुनने में पीत पीत होता है, आपको क्या पता पता नहीं, तो उस तरह का हम तो गुरु भी कर रहे हैं, उससे प्रॉफिटेबल सबको खूब समझ में आया, माय पॉइंट सर इज एंड ईच ऑफ दीज गेम्स हैव आल्सो सो मेनी थिंग्स, टीम स्पिरिट, सैक्रिफाइस, मेरा दोस्त को देख रहा हूँ हार के खड़ा है नहीं खेल पा रहा, मेरे तरफ देख रहा है मेरे पास तो उसी से जीता हुआ मेरे पास गोली है पर आज हम चला जाए, हम होता है तेरे पास नहीं है तू तो सब ले ली अच्छा ले ले पास, व्हाट इज दिस शेयरिंग केयरिंग, फुटबॉल खेलने जाओ हम लोग को ये टारगेट रखा था उसका पैर में मार देगा तो नहीं खेल सके, our body as well as the other. This is how the whole life is.
And if you look further, आप क्या बनाने चाहते हो? वो जो लर्नर आपका है, उसको आप क्या स्पेशलिस्ट बनाना चाहते हो या फिर ऐसे ही? जैसे कुछ कुछ जगह अभी भी कहा जाता है ना, वो मास्टर नहीं, मास्टर नहीं, जैक ऑफ ऑल ट्रेड्स. तो बस टाइम इज कम वेयर वी हैव टू गो टुवर्ड्स क्रॉस फंक्शनल. जैसे अगर करिकुलम बनाना है तो ये एक है ऑफिशियल करिकुलम. ये ऑफिशियल करिकुलम होता क्या है? द वन विच इज पब्लिश्ड. परहैप्स दिस कैन बी एट द हाईएस्ट लेवल. ठीक है, नेक्स्ट टॉट करिकुलम क्या है? तो ये लाने में क्या करता है? वहां से खुशी खुशी सबको चाय के लिए निमंत्रण कीजिए, ये लोग तो खुशी खुशी चले जाए. बट देन समय है कि पांच मिनट का समय, पांच मिनट से कम नहीं. पहला बताया आपको ऑफिशियल करिकुलम, जो क्या होता है, पब्लिश किया हुआ रहता है, वेबसाइट वेबसाइट ये सब में दिया हुआ, यही पढ़ाया जाएगा इसे. बट उसके बाद एक तो ऐसा भी करिकुलम आता है विच इज टॉट करिकुलम, जो टीचर लोग पढ़ाते हैं. तो हम ये नहीं बोलना चाहते हैं कि जो पब्लिश है वही पढ़ाते हैं, उससे कम भी पढ़ाते हैं, उससे बाहर भी पढ़ाते हैं. प्लीज अंडरस्टैंड दिस रेस्पेक्टफुली. उससे बाहर भी पढ़ाया जाए, यही सब क्या पढ़ेगा, ये पढ़ो, ये मत पढ़ो, नहीं पढ़ो. Within that also, I am not going by any hierarchy. The next one which I can name as learned curriculum, जो student सीखा है, has internalized, tested curriculum, जो पढ़ाया गया उसका सब चीज कैन बी एसेस्ड बाय द इंस्टीट्यूशन. तो व्हाट हैज बीन एसेस्ड और व्हाट कैन बी एसेसेबल, दैट करिकुलम इज टेस्टेड करिकुलम. देयर आर मेनी सच कंपोनेंट्स विद इन अ करिकुलम, उसको टेस्ट नहीं किया जा सकता. देन हिडन और कोवर्ट करिकुलम, हिडन और कोवर्ट करिकुलम, ये अगर हम एग्जाम्पल दें, आपका कॉलेज है, आपका कॉलेज का टाइमिंग क्या है? नौ टाइम टू स्टार्ट. आपको एक हीरोइन है, आपको वहां पे साइन करना पड़ता है, कितने बजे? कितने बजे? ये सबसे सवाल है. यू आर ओनली द माउथपीस.
That is why I've taken 5 minutes. Now perhaps 3 minutes are left. Null curriculum. Null means zero type. Now this is left blank, at times intentionally, at times unintentionally. Nahi padha hai. Curriculum nahi hai. So this is the whole scope of your curriculum. Agar develop karna hi hai, ये सब को आपको एक एक करके सोच के करना पड़ेगा, डिजाइन करना पड़ेगा, तब आपको आएगा एक करिकुलम. ओके, वी गो टू द नेक्स्ट पार्ट वेयर आई हैव ऑलरेडी आइडेंटिफाइड दैट देयर आर सर्टेन वेरिएबल्स. सो यू हैव टू आइडेंटिफाई दोज वेरिएबल्स. हाउ कैन यू डू सो? थ्रू एनवायरमेंटल स्कैनिंग. से a subject in management, suppose. So how will you include it? Maybe it has been a theory by a person who had been awarded a Nobel Prize. Similarly, can't there be efforts, say in political science, say in literature? Possible. In India, considering this political activity of ours, Manmohan Singh, Dr. Manmohan Singh, don't we say or relate economics to him? What have we done? Manmohan and economics together, we had turned, no? Ho sakta hai ki dusra, abhi you are not getting the link, Manmohanomics. But then with Modiji also we have related. Nomonomics. Why can't there be a study on it? Say for example, look east. पॉलिसी ये कब आया? रिसेंट आया? ये पहले भी था. एक्ट ईस्ट, जैसे ही अरे सिर्फ देखने से नहीं होगा, अभी काम करना पड़ेगा. दैट्स इट. सो कांट इट बी ब्रॉट? बट हाउ विल यू ब्रिंग इट? देयर हैज टू बी समथिंग नो विद इन दैट. As I come to competencies, I have already mentioned that you have to go by knowledge, say skills, attitudes. How will you do so? The previous slides talks about that. See, basic education as we say so, and then that is core curricular, co-curricular, at times we say extracurricular. This has to be there. And what does it build? It builds competencies. And here itself I want to tell you, when they are to seek employment, the employer's field, the student there,
seat can I have? Why? They are not competent enough. Usko alag se training dena padega, ye karna padega, wo karna padega. Why? Why? Now if I tell a business mein, a business correspondent chahiye. We are a particular business house, they require a business correspondent. Why? Because aaj ke zamane mein aap dekho, agar bada institution hai, they constantly interact with whom? Media, public, government. They require a business correspondent. There are business or corporate communication. कौन सा सब्जेक्ट एरिया में ये आएगा बताइए. कॉर्पोरेट कम्युनिकेशन, ठीक है, इसके लिए किसी को चाहिए. दैट इंडस्ट्री इन इट्स कॉम्पिटेंसीज कौन सा चीज ढूंढेंगे जो अप्लाई करेंगे उसके लिए क्या चीज देंगे. मान लो आप ही वो इंस्टीट्यूशन हो, कॉर्पोरेट कम्युनिकेशन के बारे में आप या कॉर्पोरेट कम्युनिकेशन संभालने के लिए किसको चाहिए, तो आप उसमें आप उस एप्लीकेशन में क्या क्या चीज देखोगे. आप तो सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट हो, कौन सा सब्जेक्ट का स्किल उसमें सबसे ज्यादा होना चाहिए या नॉलेज ज्यादा होना चाहिए. कॉर्पोरेट कम्युनिकेशन किसमें आया, यू आर सेइंग कॉमर्स, तो उसको बीकॉम जा सकता है. बहुत बड़ा कंपनी है तो एमबीए में क्या दिक्कत है. सो यू आर सेइंग कॉमर्स, बीकॉम, बीबीए, एमबीए इस तरह का. और कोई कॉर्पोरेट कम्युनिकेशन, मॉरल एजुकेशन, यस, सोशल रिलेशन. ऐसा कौन सा ऐसा करिकुलम है सबको सबको ले रहे हैं. How are we learning language? How are we learning law, computer skills? IT, आजकल तो उसको छोड़ दे. फिर social media, how is it that we are learning? उसको बस फटफट अपनी सवाल पूछेगा. पूरा फेसबुक अकाउंट है, ट्विटर अकाउंट है, व्हाट्सएप अकाउंट है, इंस्टाग्राम है, ऐसे ऐसे कुछ सवाल है. आपका कितना लाइक्स है, डिसलाइक्स है, because that person cannot communicate. जिसका लाइक्स डिसलाइक्स नहीं है, तो लाइक डिसलाइक अगर है तो वहां ठीक है. जैसे अगर आप अभी अप्लाई करते हो प्रोफेसर के लिए या एसोसिएट प्रोफेसर के लिए, क्या देखा जाएगा, कोई आगे तो क्लास में देखेगा नहीं, आपका एक डेमोन्स्ट्रेशन लेगा, ठीक है, आपका सर्टिफिकेट हो सकता है, पब्लिकेशन, वो सब अपना कॉम्पिटेंसी है. क्या बता रहा है कोई बता सकती है कितना पब्लिकेशन है. तो उसी तरह का कॉम्पिटेंसीज है, परहैप्स द करिकुलम हैज टू कंसीडर. तो अभी अगर आप बना देंगे नहीं इंग्लिश, वी कैन कॉम्पार्टमेंटलाइज इंग्लिश, वी कैन कॉम्पार्टमेंटलाइज हिंदी एज सच, डिफिकल्टी इज दैट हिंदी सब पार्ट में लिया आती है. कौन सा ऐसा है कि आपके टाइपराइटर हो और हिंदी टाइपराइटर टाइप होता है. अभी आप देखो हम तो इंग्लिश भी बोल रहे हैं, हिंदी भी बोल रहे हैं, आई डोंट नो कि बिगोल आल्सो बंगला भी बोल रहे हैं. क्यों प्रेडिक्टिव टेक्स्ट का लिया, उसमें इंग्लिश भी क्या कैसे कैसे आ जाता है. आई हैव टू राइट समथिंग, जैसे गुड मॉर्निंग बोलने जाओ गुड मॉर्निंग आ गया, अरे मॉर्निंग नहीं था मॉर्निंग को बचा नहीं. उसके बाद आप हिंदी में भी वर्ड आओ तो क्या आ जाता है. एंड टिपिकल वर्ड्स विच डू नॉट फॉलो अ लेक्सिकल वे, जिसका कोई मतलब शायद डिक्शनरी में भी नहीं, हम लोग निकाल रहे हैं. एंड समथिंग मोर वर्ड विल बी देयर ओवर द स्माइली, ये सब का जमाना है. अगर आप तो कौन सा भाषा प्रयोग करना चाहते हैं, दलित Which is that subject core माना जाएगा, कौन सा subject. So if you are talking about curriculum development and then competencies, the competencies उसमें आप बंदर को क्या बनाना चाहते हैं,
down below now pedagogy. Pedagogy or kuch nahi. It is in most simplest way which I can put is art and science of teaching. टीचर का काम है पढ़ाना, वो टीचिंग इज दैट पेडागॉजी, आप कैसे पढ़ाओ. एंड देर आर फॉर्मल एज वेल एज इनफॉर्मल वेज. कुछ जैसे क्लासरूम सेटिंग का अगर हम बात करें तो उसमें हो सकता है डिस्कशन को ओपन कर देना, ओपन डिस्कशन, ओपन हाउस. कुछ ऐसे हैं कि आप एक रिपोर्ट लिखिए तो, कुछ ऐसे हैं जैसे वर्बल प्रेजेंटेशंस. ऑब्वियसली लेक्चरिंग इज अ वेरी कॉमन वन. अलोंग साइड देयर कैन बी ब्रेनस्टॉर्मिंग, और इस ब्रेनस्टॉर्मिंग को लेके हम बताते हैं कि अगर हम अभी ओपन करके बोलते हैं देखिए हम लोग का एक तो करिकुलम डेवलप करना है, ठीक है, तो आप बताइए कुछ नेक्स्ट पर्सन दैट पर्सन, अभी आप अपन सबका विचार दे रहे हैं, तो व्हाट इज दी सोच के बोल. एंड आई कैन ऑल्सो अप्रोच इट दिस वे, आई कैन फोकस से फॉर एग्जाम्पल एक्सपीरियंस्ड पर्सन या स्पेशलिस्ट पर्सन. अभी अगर एक तो रिपोर्ट बनाना है, एक हम बोलते हैं हिंदी में बनाइए और एक तो इंग्लिश में बनाइए, इमीडिएटली आपके दिमाग में क्या क्या आएगा, कौन कौन आएंगे, एक रिपोर्ट हिंदी में लिखना है, एक रिपोर्ट इंग्लिश में लिखना है, विच डिपार्टमेंट शुड बी इंचार्ज, हिंदी रिपोर्ट हिंदी के डिपार्टमेंट से रिलेटेड हो रहा जाओ, फोकस ग्रुप है, तो ये भी आपको देखना पड़ेगा. फर्दर मोर इट कैन बी रोल प्लेइंग, उसको आइडेंटिफाई कर दीजिए कि आप टीचर हो, आप स्टूडेंट हो, आप पेरेंट हो, इस तरह का कोई रोल प्ले करो. आप एक ओरेटर हो, अभी तो भाषण का बहुत गर्मा गर्म भाषण हम लोगों को सुनने मिलता है, तो उसको भी मौका दो, आपका स्टूडेंट को मौका दो, आप भी एक भाषण दो, आपका एक पॉलिटिकल पार्टी बनाओ और आप अभी एक उसका इनॉग्रल स्पीच दो, फाइन. प्लीज नो, बचपन में हम लोगों का जन्मदिन मनाया जाता था क्लास में भी, एंड द बर्थडे बॉय और द बर्थडे गर्ल वर देयर, एवरीबडी टू स्टैंड अप एंड सिंग इन द फर्स्ट पीरियड, भले उस टाइम 5 मिनट चला जाए, किस लिए, दे गेट रिहर्स्ड, दे ऑल्सो कम टू नो, एंड you are sharing happiness. If it is so, क्यों ना हम लोग अभी भी छोटा मोटा ही सही ये तो विश कर लें. Perhaps you have noted, no, that I have induced that in this class itself. It was my hidden curriculum. हम लोग ताली बजाए ना किसी के लिए, आप सोचे क्या उसमें भी एक करिकुलम था, आप भी ऐसा करो क्लास में. फ्यू मोर आई कैन टेल यू, कुछ है मेमोरी बेस्ड गेम्स. ए कल क्या हम बोर्ड में लिखा था बोलो तो उस कोने में क्या था, व्हाट वाज माय फर्स्ट स्लाइड, एनीबडी कैन टेल व्हाट वाज द फर्स्ट स्लाइड ऑफ माइंड. अच्छा ठीक है, नेक्स्ट मौका है, कौन से सेकेंड स्लाइड में क्या था, करिकुलम, करिकुलम डेवलपमेंट सेकेंड स्लाइड, एनीबडी एल्स, यस प्लीज, सेकेंड स्लाइड,
पूरा तो थोड़ा और भी अगर हम पूछते रहें इससे के लिए बेकार बन जाएगा. बट देन सिंस इट इज ऑलरेडी अवेलेबल सेकेंड स्लाइड. ओके व्हाई डू यू टू मेंशन इश्यूज? No, you have done for that also. You have recollected that for that also it's fine. So the point is this. Aap immediately, you can't imagine this is a feedback. This is a feedback. Ki aap padha rahe ho, unko samajh mein aa raha ki nahi? Yaad rakh rahe ki nahi? Can you imagine how much satisfaction you will gain? Aapka bachcha seekh raha hai. आप उसको सिखा रहे हो. सोचो कि एकदम जब आप क्लास से घुसे हो वो बच्चा इतना नादान कि वो चल नहीं सक रहा था, रिंग रहा था, और दो मिनट आप बोले हो वो खड़ा हो गया चल रहा है, आपको कैसा दिख रहा है, कैसा लगेगा, आपका फीलिंग सोचो. एंड दैट फीलिंग दैट इज दैट सेटिस्फेक्शन विच इज नॉट मेजरेबल इन टर्म्स ऑफ मनी. जो पैसा आपको मिल रहा है चाहे आप सरकारी कॉलेज में हो या प्राइवेट संस्था में हो, आई एम नोइंग नो बिकॉज आई ऑल्सो बिलोंग, आई एम ऑल्सो वन ऑफ यू. डोंट टॉक अबाउट मनी, थिंक अबाउट द सेटिस्फैक्शन यू आर गेनिंग. अगर आप सेटिस्फाइड नहीं हो सर्च फॉर द अदर वन. लेट्स कम बैक. Some more can be observation. I have observed some are doing other work. Why I have let it go? Bhai, jyada matha kyun lagayenge? There is always a churning rate. There is always a churning rate. Ye churning hone se cream hi aayega. Aur aap cream always it is how much percentage of the milk? एक लीटर में एक लीटर अगर दूध डालेंगे उसमें विथ फैट्स तो क्रीम कितना निकलेगा, उसी तरह का इसका भी कोई भी लेक्चर का वही होता है. इट इज लेस देन 10%. अगर आपको यहां पे कुछ एक्टिविटी दिया जाए तो जान रहे वो बढ़ेगा कितना? It can go towards 75% plus the effectiveness of the class. उसको छोड़ दो, उसको करने दो, आप सिर्फ गाइड करो. Perhaps it will go 90% plus. That is why one of the important pedagogy has been in institutions abroad. कुछ गिने चुने देशों में टीचर आके पढ़ाता नहीं है, देखता है ग्रेड देके छोड़ दिए. हम लोग पसीना पसीना होके देखो तुम ठीक से पढ़ा दो, तुम ठीक से पढ़ा दो, ये इवेलुएट कर रहे हैं फाइन इट इज ओके बट देन व्हाट हैव वी डन? तो घर जाकर डूब जाएगा, नेक्स्ट बार जब चालू हो जाएगा बोलने. बट दैट इज मीन कि वो खुद कर रहा है, इट वुड हैव बीन मच मोर डिफरेंट. So you have to apply. I'm not saying you go back and follow that only. Some more can be highlighted, such as study tour mein to hum log jaate hi hain, field trips etc. We also just now I had mentioned about birthdays and etc. Social gathering bhi ek to hota hai. We don't find time for it. Lekin jaise school concert hua, स्कूल परफॉर्मेंस हुआ, तो कॉलेज में भी हम लोगों के एक एक समय डिपार्टमेंटल मीटिंग्स इंटरेक्शन ऐसा मौका देना चाहिए. और वो मौका कहां मिल रहा है अभी? सेमिनार्स एंड कॉन्फ्रेंसेस. इसलिए वहां पे एकेडमिक एक्सचेंज नहीं हो रहा है, खाने पीने और बातचीत करने का एक्सचेंज ज्यादा है. बिकॉज वी रिक्वायर, वी डिमांड इंटरेक्शन. If you are demanding interaction, that need is not fulfilled. तो इसलिए हमको इलाहाबाद आना है ये लेक्चर के लिए नहीं, ये घूमने के लिए दर्शन वर्शन के लिए आना है, इस बीच में ये लेक्चर भी हम करके चला जाए. That's the point.
I did not come for lecturing in here. I came, bhai jayega Prayag mein, wo dubki lagayega, chala jayega. Is beech mein ye 3 ghante ka class ek to le liya, bahut hai. That's it. There can be formal ways. Jo informal, formal, it is quite systematic. Mere formal is more systematic. Jaise case study, aap case ko banate ho, ya phir koi already case hai, uska teacher ya teaching notes rehta hai, questions rehta hai, uska answers rehta hai, you distribute the case. Batao. Sawal, uska jawab do. But you have, it is more structured. Few can be collaborative learning, jaise ek mentoring concept hai. Chahe aap mentor bano ya achha koi student mentor bana. Further, project based learnings. Next can be problem oriented ya issue oriented. Kuch aise bhi hai, I had seen in some institutions, social based. Kuch punishment bhi is tarah ka hai, bhai aap galti kiya, aapke against report aaya, jao o wala portion aap saaf karke aao, itna ghanta time hai aap saaf karke. So it can be a part of your curriculum, identified aisa hoga, ye hone se ye hoga. Now as I talk about all that, implementation, evaluation and feedback ke bina koi curriculum complete nahi hai. Kya padhana hai, kaise padhana hai, wo to 1 2 3 4 yahi hai, but then usko implement bhi to karna padega, usko evaluate bhi karna padega. So your curriculum, whole curriculum development process has to pass through these stages. And on two sides, whom are you getting? They prepare, but you cannot ignore other educational institutions. You cannot ignore the government, the industry, the society at large. So from there also, if representatives come, the curriculum as an outcome would be much better. Are you getting it? So you see it as what? Curriculum. Kahan hai curriculum? Yahan. Where is the curriculum? Two approaches hai, ek to forward approach, ek to backward approach. Curriculum kahan hai? The word curriculum is missing. Try to relate. Which is curriculum here? Or which represents curriculum here? Yes? Nahi. Chupa hua to nahi hai. Which is curriculum? Hum logo ka aaj ka baatcheet karne ka vishay kya hai? Curriculum and pedagogy. These were the issues we started with. But what do we want to develop? No, we want to develop a curriculum. We want to develop a curriculum. So if we have to develop a curriculum, the development process to hum bataye aapko. Content process, so outcome for us is the curriculum itself. I am not going with the whole process. Curriculum ko implement karna nahi. And if you have to do so, now I am synchronizing and summarizing. Hum logo ek curriculum banana hai. Itna process sikhe kya, ye to ideal curriculum banana hai. Is curriculum ko agar banana hai to what is it? That is the output. So there are two approaches by which you can come to that output. One is aap content dekho, processes dekho, so the output ya outcome. Other way is outcomes ko identify kar lo pehle, and then you link kya kya content hona chahiye, isko dene ke liye kya kya processes hoga required. Okay. And there are various models. Is model ko
हम हाईलाइट करेंगे आपके सामने, इसमें से आपको जो निष्कर्ष लेना है आप ले सकते हैं। दिस इज एडी, और इस मॉडल में कहा जा रहा है कि आप एनालाइज करो इसको, एनालाइज करो, आप इसको डिजाइन भी करो, आप इसको डेवलप करो, इंप्लीमेंट करो, एंड यू इवैल्यूएट। सो द करिकुलम हैज टू बी टेस्टेड थ्रू दिस एंड एट ईच स्टेप यू मे रिवाइज इट, एंड एट ईच स्टेप यू कैन रिवाइज, डोंट बी सो रिजिड। आप देखते रहो कॉन्टिन्यूस, आपको शायद स्लाइड्स मिल जाएगा, कॉपी नहीं भी कर सकते आप, उसमें है ठीक है। अरे दे हैड ऑल्सो रिवील्ड देयर मॉडल एंड इन दैट मॉडल दे आर सेइंग यू नीड टू कंडक्ट वन एनालिसिस, इंस्ट्रक्शनल एनालिसिस, एंड एज यू डू सो आइडेंटिफाई करो क्या गोल्स है। वो एनालिसिस करने जाओगे तो आपका गोल्स क्या है, व्हाट यू वांट टू अचीव, एट द सेम टाइम यू आइडेंटिफाई इसका एंट्री बिहेवियर्स क्या होगा या एट्रीब्यूट्स क्या होगा, किसके लिए आप कर रहे हैं, व्हाट यू वांट फ्रॉम देम। से फॉर एग्जांपल व्हेन यू प्रिपेयर अ मॉड्यूल, आप प्रीरिक्विजिट्स आपको आइडेंटिफाई करना पड़ता है कि नहीं, लर्निंग आउटकम्स आपको आइडेंटिफाई करना चाहिए कि नहीं, आपको इसका पेडागोजी क्या होगा इसको भी आइडेंटिफाई करना पड़ता है, कैसे इसको असेसमेंट किया जाएगा इसका भी तो विवरण देना पड़ता है, यहां तक कि इसका यूनिट प्लान भी एक समय बनाना पड़ता है, देयर इज लेसन प्लान एक्सेट्रा बनाना चाहिए। ओके नाउ इफ यू गो फर्दर बोलते हैं राइट द परफॉर्मेंस ऑब्जेक्टिव्स, गोइंग अहेड कुछ क्राइटेरिया डेवलप करो, रेफरेंस पॉइंट्स से फॉर एग्जांपल 50% में पास होगा या 35% में पास होगा, 70% वेटेज रहेगा फॉर कंटिन्यूअस असेसमेंट या 30% वेटेज रहेगा, सेमेस्टर एंड एग्जाम कितना परसेंट का होगा या नहीं चाहिए, इज देयर एनी पर्सन हु इज अकस्टम्ड विद ओपन बुक एग्जाम्स, इज देयर एनी पर्सन अकस्टम्ड विद ओपन बुक एग्जाम्स, इट इज नाउ बिकमिंग वेरी पॉपुलर, वो लोग चोरी करता है चोरी करने दो, ये चोरी कर क्या करेगा, आप तो रोके पर कुछ कुछ ऐसा जगह भी है आई हैव नॉट सीन इन फ्रंट ऑफ मी बट आई हैव सीन कट्टा रख दिया या नहीं, कुछ और रख दिया, अब बोलो आप बोले जाए या फिर आपके 500 रुपये बोले जाए, इसका बेटा है देखिए हो सकता है आपको का कोई हो, बट द पॉइंट इज वी ऑल्सो हैव स्ट्रक्चर्ड रूल्स नो, इफ आर रिलेटिव ऑफ योर देयर यू शुड नॉट बी देयर, आपको उस बात का पेपर ही नहीं बनना चाहिए, यू शुड नॉट बी देयर, आपको पास टीचर नहीं बनना चाहिए अगर आपका रिलेट उसमें है, तो हम लोग कितना फॉलो करते हैं कहाँ कैसे होगा पॉसिबल नहीं है, किस पास में देंगे आपको एक ही सेक्शन है, वॉट एवर पॉइंट्स आर सी एस वी गो अहेड ऑफ दिस वी आइडेंटिफाई, ये जो ऑप्शंस आपको दे रहे थे इंस्ट्रक्शन स्ट्रेटेजी क्या होगा, नेक्स्ट यू हैव टू सेलेक्ट द मटेरियल्स, आप ऑनलाइन कंटेंट दोगे या प्रिंटेड दोगे, वॉट एवर पीपीटीज एक्सेट्रा ऑल्सो कम अ पार्ट ऑफ इट, नेक्स्ट यू हैव टू कंडक्ट फॉर्मेटिव इवेल्युएशन, जैसे वैलिडेशन ऑफ अ प्रोग्राम होता है, बाहर से कुछ एक्सपर्ट आके आपसे पूछते हैं, इंडस्ट्री हो सकता है, यूनिवर्सिटी हो सकता है, गवर्नमेंट से हो सकता है, एज वेल एज नाउ यू आर गोइंग टूवर्ड्स
रिवाइजिंग, कुछ और है जैसे एश्योर। लर्नर का कैरेक्टरिस्टिक्स को आइडेंटिफाई करने के लिए बोलते हैं, उनके हिसाब से लर्नर सेंट्रिक। इससे पहले हम बोल रहे थे ना कि टीचर सेंट्रिक, स्टूडेंट सेंट्रिक, लर्नर सेंट्रिक। सो लर्नर सेंट्रिक, अब ऑब्जेक्टिव्स को स्टेट करो। दे आर ऑल्सो सेइंग इसको सेलेक्ट करना है बेसिक डिजाइन ऑफ मटेरियल्स। नेक्स्ट, उसको कैसे आप यूटिलाइज करोगे, विच इज अवेलेबिलिटी ऑफ मटेरियल्स, बट हाउ विल यू यूटिलाइज। देन फीडबैक एक्सेट्रा जो भी हो उसका रेस्पॉन्स क्या चाहिए आपको, इंडिकेटर सीख पा रहा है कि नहीं सीख पा रहा है। फर्दर फाइनल इवैल्यूएशन, दिस इवैल्यूएशन व्हाई दे हैव पुट एट द एंड, अंटिल अनलेस यू नो दैट दे आर रेस्पॉन्डिंग यू कैन नॉट मूव अहेड, यू कैन नॉट मूव अहेड। आप देखो, I take an example from the medical field, in a sense that has anybody a bitter experience of placing their relative to a ventilator? Has there been any person here? Ventilator means what? It is all artificial, it is not natural. When it is artificial, how it is that the person would be brought out of that ventilator? When through some medicines etc. they find that a response, if that patient responds, then they consider nahi ye abhi ventilation mein hi rehne do tab rahega, means they can continue, they can make that person to do the artificial running of organs, or else बाहर लेके आएंगे तो will not survive. And then there is a final evaluation, by we will continue or we will discontinue. Points are, when I go by that backward one, which is very much common, which is very much common, identify desired results regarding the priorities. जो करिकुला है उसमें प्रायोरिटी सेट करना, बड़ा आइडियाज हो यार कौन सा इंपॉर्टेंट है करने के लिए, दैट इज हाउ वी हैव टू आइडेंटिफाई। सो आइडेंटिफाई डिजायर्ड रिजल्ट्स। एसेसमेंट कैसे होगा, क्विज होगा, कोई स्ट्रक्चर्ड रेस्पॉन्स या अनस्ट्रक्चर्ड रेस्पॉन्स, ओपन एंडेड क्वेश्चन जैसे बोले जाते हैं, या फिर डायकोटोमस yes no type, true or false type, performance task. Now once you determine that acceptable evidence, thereafter you start planning what the learning experiences kya hoga aur iska instruction kya hoga. So the approach, previously it was all forward type, this backward type. Kemp has also given a schematic where he talks about planning, summarize, that is a summative evaluation. He also considers project management. आप लोग आर्टिकल लिखते हैं, पेपर्स लिखते हैं, इट इज लाइक अ प्रोजेक्ट। आपके लिए एक प्रोजेक्ट मैनेजमेंट या प्रोजेक्ट मैनेजर शायद चाहिए, या इफ इट इज यू हु कैन परफॉर्म द रोल इज गुड। आपको वो आर्टिकल कंप्लीट करने में एक तरह से प्रोजेक्ट को कंप्लीट करना है। आपने यहां ये क्या
Sorry for the disturbance, sir. As I was talking about that project management concepts, you should also know seminar conduct karwaye aap log, ya workshop, ya conference, ya chota event hi sahi, birthday bhi manaye honge to, all are project like. If you want to improve on that, perhaps you should write and keep notes. Or next bar you can pass it to somebody. Hey, dekho aise hi karna chahiye. How? Why are we doing? Because you are losing the asset. Jaise aajkal kya hota hai ki maximum online application. How did you apply for this particular course or program? Yes. So online, agar maan lijiye is tarah ka koi event agar aap karna chahe, to template kya aap use nahi kar sakte? तो इसी इंस्टीट्यूशन का बोलेगा आपका जो ऑनलाइन कोर्स है हमको दीजिए ना, इफ यू कैन बी शेयर सो गुड, बट इफ यू हैव इफ यू डू वंस इट कैन बी रेप्लिकेटेड, इट कैन बी चेंज इवन मॉडिफाइड. प्रोजेक्ट मींस ऑर्गेनाइजेशनल एसेट्स कैन बी डेवलप्ड, उसका मॉडिफाइड करो. आपको अगर लेना है तो नहीं लेना है मतलब एक तो टेम्पलेट, जैसे आप इतने एक्सपीरियंस हो रहे हैं, आपके सामने अगर कोई जूनियर आता है और पूछता है उसके बाद भले आप कुछ करो, और आप अपना पेपर आई एम स्वयं सो आई एम प्रेजेंटिंग अ पेपर हियर फॉर द फर्स्ट टाइम, आपका तो ऐसी हालत खराब. शेयर दैट एक्सपीरियंस, पहले खुद को इंट्रोड्यूस करो भाई, उसके बाद पेपर के बारे में बोलो, उसके बाद उसका क्यों ऐसा लिख रहा है आप मोटिवेशन, दैट्स इट. आई गिव यू माइंड, आई हैड बीन इन बीएचयू एंड बीएचयू से जो पढ़ा हुआ है, तो बीएचयू में अगर एक प्रेजेंटेशन देगा तो कैसा लगता है, और चाहू तो भूल जाता होगा, और ये अपना जगह है भाई, है कि नहीं, तो आप रोके मत. But then I have started, just before starting, जैसे PPT load होता है ना, इस तरफ PPT load किया है, यहाँ पे गुरु जी थे, कुछ start नहीं किए, वो बोलते हैं I give you 2 minutes time. एक paper presentation अगर कोई करने जाएगा तो कितना time आप समझते हैं मिलना चाहिए? पेपर प्रेजेंटेशन कुछ भी प्रेजेंटेशन कुछ भी हो, इंटरनेशनल सेमिनार, ठीक है, तो कितना टाइम दीजिएगा उसको आप? 7 to 10 minutes एक्सेट्रा दीजिएगा, रेस्पेक्टेबल एक्स्ट्रा टाइम दीजिएगा, तो बोलते 2 मिनट. तो उसी टाइम मेरा गुस्सा चढ़ गया, अब वहां पर तो कुछ बोला नहीं जा रहा है. आई सेड सर आई विल टेक 1 minute 59 seconds. बोला तो यस यस सर बट माई टाइम इज नॉट स्टार्टेड नाउ, बोला रिवर्स सर. तो उसको समझ में नहीं आया, वो तो एक वो शुरू किया इसे. नो दिस वाज फर्स्ट लाइन, नो फर्स्ट लाइन रिवर्स, उसको समझ में नहीं आया. हम लास्ट स्लाइड में, लास्ट स्लाइड, कैन यू थिंक, उसको बाद में हम बोला लास्ट स्लाइड में नहीं था, थैंक यू स्लाइड होगा. नाउ आई एम गोइंग बाय, आई एम रियली गोइंग बाय, बिकॉज हमको तो अभी अगर समय हो जाएगा अभी तो बंद कर देना पड़ेगा, और आप लोग भी तो भूखे हो, दैट इज व्हाई आई एम गोइंग रिवर्स.
अभी जो सीखने को मिलेगा वही. आई स्टेड थैंक यू एवरीबडी. आई स्टार्टेड विद दैट एंड आई टोल्ड सर आई हैव स्टार्टेड. जब आपका मन होगा बंद कर देने का, बंद करवा दीजिए. एंड आई स्पोक फॉर 25 मिनट्स. आई स्पोक फॉर 20 बट आई डिड नॉट गो टू द फर्स्ट स्लाइड. आई वेंट बैकवर्ड्स ओनली. आई गेट द कंक्लूजन फर्स्ट. ये हम जो स्टडी का इसका कंक्लूजन, बिकॉज स्लाइड तो हम उस टाइम कहाँ चेंज करेंगे, कंक्लूजन है. देन आई वेंट, हम एनालिसिस जो किए क्यों किए, ये वो तो रिजल्ट आपको तो दिख गया पिछला स्लाइड पे, बट व्हाई आई डिड, व्हाई आई चोज. उसके बाद हम बताया रिसर्च मेथोडोलॉजी, कैसे कैसे एक्सप्लोर करके हम डेटा कलेक्ट किया है. उसके बाद हम गया ऑब्जेक्टिव्स, उसके बाद गया इंट्रोडक्शन, एंड माय लास्ट स्लाइड वाज यही टॉपिक है मेरा. सो ही डिड नॉट इंटरफेयर एंड आई लेफ्ट. हमसे कहा गया था बाद में आओ मिलो, लेकिन हम तो, मेरा फ्लाइट था, हम तो मिल नहीं पाया, हम चला गया. बट द पॉइंट इज, यू सी, यू शुड बी प्रिपेयर्ड फॉर एनी सच सिचुएशन. टुडेज एनवायरमेंट इज सच, और ऐसा ऐसा हमको मौका मिलेगा और यू विल बी फेसिंग. आपका एकदम मेहनत का रिजल्ट आप वैसा 2 मिनट में बोल रहे हैं, यस जस्ट डू इट. और ऐसा ऐसा सवाल भी पूछा जा सकता है, यू कैन इमेजिन, बिकॉज आई हैव बीन सर्विंग बोथ. नो, व्हेन आई हैड बीन अ चेयरपर्सन एंड यहां पे प्रेजेंटेशन आया, आप एक तो बोलो आपको इंडियन बैंक्स के बारे में कुछ ना कुछ तो पता होगा, बिकॉज एवरीबॉडी इज हैविंग अ बैंक अकाउंट एट लीस्ट. तो एक दो तो बैंक है इंडिया में, कितना बैंक है अंदाजा है? अभी तो बढ़ रहा है. कितना बैंक है?
have a place, no? So I did it within 2 hours. But the point is, how is it that I can bring it to you? And why is it that I'm trying to bring it to you? Because you can do at every time. And you are the person to make the difference. How I am doing, I will also share that part with you. But let's see. If I am to go now forward, the activity which you have to do is, you have to develop a curriculum and identify the pedagogy for entrepreneurship development. Are you ready for that activity? Yes or no, mein baat kijiye. Entrepreneurship development is common for all. Ye to aap nahi bol sakte ki nahi, ye mera subject nahi. You cannot say that. You have to develop a curriculum for entrepreneurship development. And also you have to identify pedagogy for it. आप भले टॉपिक्स ही आइडेंटिफाई करो या सब्जेक्ट ही आइडेंटिफाई करो, थोड़ा उसके बारे में लिखो, लेकिन थोड़ा सा कुछ करो तो पता चलेगा कि एक तो करिकुलम डेवलप करने में हमको क्या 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 यूज करना पड़ता है. बट यू गिव अ स्टार्टर टू इट, प्लीज लेट मी नो यू वांट टू डू. यस और नो में बात करो, कोई दिक्कत नहीं. यस होने से हाथ उठाइए, नो होने से हाथ मत उठाइए. यू यस. So can you raise your hand a bit so that others can identify? Yes. About you? Yes. No, yeah, yes. Take. Yes. So all those who are now about to say yes, you have to have a group. Okay? Yes. About you? Behind? Yes? Yes or no? Is yes or no? Yes होने से हाथ उठाना. No, I'm coming from back, so you. Yes. Yes. Okay. You, madam, beside you. Yes or no? सवाल आपको पता है तो. Yes or no मैंने बहुत दिक्कत वाला सवाल है. कौन सा के लिए yes है, कौन सा के लिए no है? Entrepreneurship development curriculum you have to prepare. Yes or no? Now itself. Yes or no? Kaun sa? Yes hone se haath uthana padega. Let's go by that. Yes or how many? Just raise your hands. No issues. Don't look at anybody. Because aap haath uthao, usme bhi problem hai. Nahi uthao, usme bhi problem hai. Please. All those who have said yes, can you come to this part? Forget about the friendship. Can you be on one side, please? Now the nose will remain in, no? Let it be the number is more. No problem. So that I can identify. Is it a team? Is it a team there? Is it a team? Okay, so if a team developed nahi hai, to integrate together so the work can be distributed. Aap log thoda close bit. Have you got it? Yes, I'll listen. Don't worry. This slide talks about the question itself. You have to prepare a curriculum on entrepreneurship development. I have isko curriculum mano, syllabus mano, jo chahe mano. Lekin kuch karo aap iske liye. Entrepreneurship development agar karna hai to ye to curriculum banana padega. Theek hai? Uske liye kya kya identify karna hai? करिकुलम को कंटेंट वंटेंट थोड़ा आप लिखो. अब कौन बोल रहा है एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट का किताब लिखने के लिए? लेकिन क्या क्या सब्जेक्ट होना चाहिए या क्या टॉपिक होने चाहिए कुछ तो लिखिएगा. उसके अगेंस्ट में इसको हम कैसे डिलीवर करेंगे? ये भी लिखने से कुछ ना कुछ तो हुआ.
Have you changed your mind? From yes now to no, or from no to yes? Because now activity for all those who are saying no is coming. You can start. You can start. There has to be a presentation from your side. आप लोग सेलेक्ट कर लो कि कौन प्रेजेंट करेंगे. अगर आप नहीं कर पाओगे तो आप हमको देना, हम प्रेजेंट कर देंगे. ये भी पॉसिबल है, लेकिन हमको भी थोड़ा रेस्ट करने का मौका दो. इफ यू ऑल कैन प्रेजेंट नो प्लीज बी टुगेदर, बिकॉज द सोर्स इज टीम. विदाउट द टीम यू कैन नॉट वर्क. इज इट क्लियर? अगर आप डिवाइड करोगे, आप डिवाइड कर सकते हो. यू कैन क्रिएट मोर टीम्स, मीन्स मोर देन वन प्रेजेंटेशन. Are you ready now? From the no side? आप तो करोगे नहीं. Yes or no? फिर से पूछ रहे हैं. Yes or no? So your answer is no. Sure? Please identify what questions you will ask to test ये curriculum ठीक ठाक है कि नहीं. Please say. Please send the questions. आपको तो जानने की जरूरत है, वो लोग प्रेजेंट करेंगे. क्या क्या सवाल आप पूछ रहे हैं? उसमें से हम भी चुनकर पांच सवाल करेंगे. ये पांच सवाल आपको पूछेंगे. टू आइडेंटिफाई बेटर के अच्छा तरीके को देखो. पांच सवाल पांच से थ्री मुझे हम तो डिसाइड कर सकते हैं, लेकिन सवाल आप कौन पूछेंगे? ये किसलिए है? ये जो भी प्रेजेंट किए करिकुलम, वो करिकुलम कितना अच्छा है कि पांच के से ये पांच सवाल आई विल से और बीच क्लासेस या बेसिक स्टैंडर्ड देखते हैं. आप सवाल लिखिए, उसमें से हम दूसरी के पांच सवाल बीच में. मैडम बीच में हमको भी थोड़ा मौका दीजिए कि बाकी स्लाइड्स हम थोड़ा आपको दिखा दें. बोथ वेज दो तीन मिनट और आई विल गिव यू गैप्स, बिकॉज आई हैव नॉट फिनिश्ड विथ गिविंग यू मोर हाउ यू कैन डू, हाउ यू कैन डेवलप दैट. दीज आर द रेफरेंस जहां से हम कॉपी किया. कॉपी वर्ड आई यूज नो, डोंट हेजिटेट टू कॉपी. कोई दिक्कत नहीं है कॉपी करने का. हाउ यू विल डू इट यू शुड एक्नॉलेज कि हम यहां से कॉपी किए. पहले ये आप कोशिश करें, बट देन आई एम ऑल्सो इंड्यूसिंग दिस थिंग इन योर माइंड. कॉपी का हैबिट उतना अच्छा नहीं है, उतना अच्छा नहीं, लेकिन खराब नहीं. अरे जो किताब आप पढ़ रहे हैं तो आप कैसे एबीसीडी कहां से सीखे? हाउ इट कैन पॉइंट इज दैट फर्स्ट आप पूरा कॉपी करो, लिख दो भाई वहां से पूरा कॉपी की इन्वर्टेड कोट्स में दे दो, बट देयर आफ्टर यू डू इट इसको थोड़ा सिंथेसाइज करके अपना भाषा में फिर योर वर्ड्स देखते धीरे धीरे चेंजेस आए. एंड हाउ दिस हैबिट इज कमिंग, इट इज कमिंग फ्रॉम रीडिंग बुक्स. अभी हम लोग रीडिंग बुक्स छोड़ के ज्यादा क्या करते हैं? ब्राउजिंग इंटरनेट. तो इसलिए कॉपी पेस्ट आ गया, नहीं तो पहले क्या होता था? लाइब्रेरी में बैठ के लिखो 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 लिखो, मेरा तो उंगली घुस गई है. हम जब पढ़ने गया प्रोफेसर बोलते हैं इधर का आया है, वो मंदिर में बैठे हैं, हम क्लासरूम में बैठे हैं. तो क्लासरूम 15 मिनट हो गया, तुम इंतजार करते करते मंदिर तरफ गए, इसलिए मेरा हॉस्टल तो उसी तरफ से जाता था. तो देख के हम लोग बोले गुरु जी अभी इधर कहां
we had gone to thesis section as well as we had gone to other faculties. वहाँ पे जाके हम लोग नोट्स बनाए तो उस टाइम पे तो लिखता था ये भी वही है बट नाउ यू डेवलप हैबिट्स ऑफ री राइटिंग इट इन योर वर्ड्स देखना दिक्कत नहीं होगा ट्राई टू ऑल्सो गो बाय कॉपीराइट एक्ट IPR क्रिएट योर ओन एसेट्स ठीक है ये थोड़ा कॉम्प्लेक्स है आई गो बाय अनदर वन दिस इज फॉर ट्रेनिंग ट्रेनिंग इट इज वेरी एसेंशियल फॉर ट्रेनिंग एक किक पैक ट्रिक ये बोलते हैं फर्स्ट लेवल जैसे आज ये एक ट्रेनिंग सेटिंग है प्लीज ट्राई टू अंडरस्टैंड इट इज नॉट अ क्लासरूम इफ आई एम गिविंग एक्टिविटी इट इज नॉट एज अ स्टूडेंट बट एज अ लर्नर ट्राई टू अंडरस्टैंड दिस I am standing here not as a teacher, but as a facilitator. You are knowing much more than me. In many occasions it is like that. But still, I have the expertise, that's why I am here. I am perhaps being chosen, you are not being chosen. Next time you may be here, I can be there. There's no problem. Now, reaction. How are you reacting to this? Immediate feedback is to be taken. And when? At times it is usually at the end of the session. Furthermore, whether you have learnt or not, ये तो internalize करने के लिए time देना पड़ेगा। आपको अगर immediately ये जो करने के लिए बोल रहे हैं, why? Because I don't have the time. That is why I'm telling you. ठीक है, बना के आप बताइए। तो फिर हमको थोड़ा सा सुकून मिलेगा। ये कुछ तो करा के आया। That's why I'm giving orders. What is my need of doing? आप जाओ अपना university में, अपना college में जाके ये सब But doing it now is for a simulation. So I have to give you time to simulate. All those who are restricting themselves will enjoy now, but will toil later. After the thoda sa experience will be there. And with unknown people, or known people are more devilish. Anyway, point is, thereafter, learning ke baad aapka ek change aata hai, which is behavioral. उसको भी देखना पड़ेगा एंड फाइनली इट इज ये सब करके क्या मिलेगा आपका कॉलेज क्या ए प्लस प्लस में आएगा बिकॉज नाउ वी आर ग्रेडिंग नो द कोर्स विद देयर कंडक्टिंग ये वो दिखा रहे हैं नैक रिपोर्ट में और आप इधर तो पार्टिसिपेट करके जा रहे हो चाहे आप यस बोलो चाहे आप नो बोलो आपका भी नेक रिपोर्ट में जाएगा तो और आप अगर यहां पे कुछ सीखे या नहीं सीखे वो भी जाएगा बट ऑर्गेनाइजेशन परफॉर्मेंस इन टू सेंस हैज दी चेंजेस ब्रॉट एनी चेंज एट द ऑर्गेनाइजेशन लेवल ऑल्सो ये भी आपको देखना कैंप वाला तो था ही सो आई हैव ऑल्सो शोन यू दोस But I don't want to miss on this one. You see, they say you need to specify the content. Okay, the stages. First stage is this. Second is, objectives ko bhi specify karna chahiye. In the curriculum. Then they are saying, uska assessment kya hoga, kaise hoga. Okay. Then they are saying, isko determine, for this assessment, determine to, determination of the strategy. कैसे वो एसेस करना है ऑर्गेनाइजेशन ग्रुप्स क्या होगा टाइम क्या होगा देन स्पेस फर्दर मोर सेलेक्शन ऑफ रिसोर्सेस इसके बाद क्या है इवैल्यूएशन ऑफ द परफॉर्मेंस फाइनली एनालिसिस ऑफ फीडबैक सो व्हाट यू हैव टू डू इज ऑल दी स्टेप्स यू एंश्योर दैट दी स्टेप्स आर देयर सो इन एनी डेवलपमेंट करिकुलम डेवलपमेंट यू विल आपको कंटेंट थोड़ा स्पेसिफाई करना चाहिए आपको लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स लर्निंग आउटकम्स क्या मेथड होगा एसेस कैसे करोगे ये सब दैट इज हाउ यू शुड बी इन्वॉल्व आपको ये सब जो क्लास करने से पहले सेशन स्टार्ट होने से पहले
आपको एक मॉड्यूल देने से पहले दिस सॉर्ट ऑफ ओरिएंटेशन शुड बी डन एट द लोएस्ट लेवल, मींस आपका इमीडिएट आपका जो हेड है उनको आके आपको इंट्रोड्यूस करा देना चाहिए। जॉब रोटेशन है, मैंने इस बार ये सेमिस्टर में आप ये पढ़ाए तो नेक्स्ट वाला जो नॉट द नेक्स्ट मींस ऑड ऑड नेक्स्ट ऑड सेमिस्टर में आप दूसरा वाला पढ़ेंगे, तो दूसरा वाला पढ़ेंगे हम इससे पहले नहीं पढ़ाए कोई दिक्कत नहीं, आई विल ओरिएंट यू। ये भी आप कल्चर स्टार्ट करो, ये भी कल्चर स्टार्ट। एंड इसका ये मतलब नहीं कि हेड को ही करना पड़ेगा, पिछला बार हम कराया तो आप आ जाना, यू प्लीज कम अहेड कि आई विल ओरिएंट द अदर पीपल हु विल टेक चार्ज ऑफ दिस वन एंड यू विल चेंज प्लेसेस। जो लास्ट टाइम पढ़ाया इस बार आप पढ़ाओगे तो आप सीट पे बैठो उसको बोलो तुम रिसोर्स बनो, तुम कैसे कैसे पढ़ाए। दीज थिंग्स कैन बी हेल्पफुल, सबको मौका मिले, सब विल बी ऑल विल बी एक्सपोज्ड। ओके लेट्स सी।